राधा कृष्ण किचन। मैं हूँ जयश्री पवार और आज हम बनाएंगे काढ़ा बनाएंगे। अभी सर्दियों का मौसम शुरू हुआ है और सर्दी खांसी फीवर से सब बहुत परेशान है और हर बार डॉक्टर के पास जाकर दवाई लेना सही नहीं होता, इसलिए हम घरेलू तरीके से इसको भगाएंगे और एक अच्छा सा काढ़ा बनाएंगे और उससे हमारे सर्दी और खांसी को भगाएंगे। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। सर्दियों का मौसम शुरू हुआ है तो अभी सबको बहुत सर्दी खांसी और बलगम भी हो रहा है, तो इसके लिए मैं आज आपके साथ एक काढ़ा की रेसिपी शेयर करने वाली, जो कि बहुत फायदेमंद है और घर की चीज़ों से ही बन जाती है। एंटीबायोटिक चीज़ों से बनाएंगे हम इसे। इसके लिए मैंने लिया है 1 गिलास पानी, जिसको मैं अभी उबालने के लिए रख दूंगी। और इसको ना 1 गिलास पानी डालेंगे हम और बिल्कुल कम आंच पे रखना है गैस को। बिल्कुल, ये देखो मैं दिखाती हूँ आपको, एकदम कम आंच पर इसे पकाएंगे हम, तभी सारे फ्लेवर का इसमें घुल जाएंगे। ये मैं अजवाइन डालने वाली हूँ, इसमें आधा चम्मच है ये, इससे हमारा बलगम खांसी सब चला जाएगा। अभी डालेंगे हम इसमें हल्दी पाउडर, वो आधे चम्मच है। इससे भी ये सबको पता है कि हल्दी में बहुत सारे एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो हमारे सर्दी से को आराम देंगे। और ये काला मिरा है, जिसको मैं दरदरा पीस लूंगी, फ्रेश वाले 7-8 पीस लेंगे हम इसको, ताकि उसका सारा फ्लेवर इसमें अच्छे से उभर कर आए। इसको बस दरदरा ही कूटना है और बस क्रश करके इसमें डाल देंगे हम इसे। और ये मैंने 4 लौंग लिए, जो हमारे सर्दी में कफ निकालने में हमारी हेल्प करेगा इसमें। इसके साथ ये मैंने दालचीनी लिए, बस दालचीनी की 2 लकड़ियाँ लिए, छोटी वाली, ये बिल्कुल ज़्यादा नहीं लेना है हमें। और ये सर्दी खांसी से जो सर दर्द होता है, ये इसको भगाने में हमारी हेल्प करेगा। और ये तुलसी के पत्ते लिए मैंने। ये तुलसी के पत्ते आपके पास ना हो तो मार्केट में तुलसी का पाउडर भी मिल जाता है, ड्राई वाला, वो ले लेना। इसको मैं थोड़ा सा तोड़ के डालती हूँ ताकि इसके सारा रस इसमें घुल जाए। और तुलसी हर घर में होती है। और ये अदरक का टुकड़ा है 1 इंच का, इसको मैं घिस कर डालूंगी इसमें। अभी आपके पास ये फ्रेश वाली अदरक ना हो तो आप इसमें जिंजर पाउडर जो मार्केट में मिलता है, सूंठ का पाउडर, वो भी आधा चम्मच डाल सकते हो। और ये 2 इलायची डालेंगे हम इसमें, जो हमारे जो फीवर चढ़ता है हमें सर्दी में, उसको भगाने में हेल्प करेगा। और लास्ट में मैं डालूंगी इसमें ये गुड़ है। और ये ब्लैक काला इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये पुराना वाला गुड़ है। आप इसमें गुड़ डालना, या पुराना वाला गुड़ ज्यादा औषधि गुण होते हैं उसमें, लेकिन पुराना वाला नहीं हो तो नया भी डाल सकते हो। लेकिन इसमें शुगर पाउडर या शक्कर बिल्कुल नहीं मिलाना। और अभी हम डालेंगे इसमें ये काला नमक है, ये आधा चम्मच से भी थोड़ा कम है, इससे डाल देंगे। या काला नमक नहीं हो तो आप सादा खाने वाला नमक भी इसमें डाल सकते हो, क्योंकि इन सारी चीजों से हम इसको आधा बनाएंगे। 1 गिलास पानी डाला है हमने, तो इसको हम आधा करेंगे और तभी हमारा काढ़ा छन्नी से छान कर इसे इस्तेमाल करने के लिए रेडी हो जाएगा। लेकिन इसको ना आप इंस्टेंट वाला काढ़ा मत बनाना, बिल्कुल हाई फ्लेम में बिल्कुल नहीं बनाना इसे, तभी इसके सारे गुण इसमें मिल जाएंगे। तभी हमारे सर्दी जुकाम बलगम और फ्लेवर को भी, बुखार को भी उतारने में हेल्प करेगा। ये मेडिसिन मार्केट में ज़्यादा एलर्जी वाले सर्दी बार बार होते रहते हैं, इसलिए ये घर पर काढ़ा बनाया था मेरी दादी ने। ये बहुत फायदेमंद है और सालों से हम इसको यूज कर रहे हैं। आप जरूर ट्राई करना, अभी सर्दियों में बहुत हेल्प होगी इससे। इसे बनाकर बस छन्नी से छानकर आप सुबह 2 चम्मच, दोपहर को 2 चम्मच और रात को 2 चम्मच पीकर बस इसके बाद सो जाना है। अब हमारा काढ़ा अच्छे से
बन चुका है बिल्कुल, एक गिलास से बिल्कुल आधा हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे और बिल्कुल देखो कम आंच पर ही हमने बनाया है इसे। इसे 15 से 20 मिनट तक लग सकते हैं, तभी हमारे पूरे इंग्रेडिएंट्स इसमें पूरा खुलकर फ्लेवर आएगा और हमारे लिए अच्छा होगा। अब इसको छान लेंगे हम। देखो कितना अच्छा कलर आया है, इसको बिल्कुल आधा कर दिया हमने, पूरा ग्लास भर के डाला था। ये एक गिलास मतलब 250 ml होगा, 250 ml पानी था, जिसका हमने बिल्कुल आधा कर दिया है। बस इसे छोटे बच्चे को 1 चम्मच पिलाना। देखो कितना अच्छा कलर आया है हमारे काढ़े का। इसको आप ठंडा होने के बाद एयर टाइट कंटेनर में भर के रखना। 1 चम्मच छोटे बच्चों को सुबह, दोपहर और शाम को देना बस, और बड़ों को 2 चम्मच देना। इससे हमारा बलगम, सर्दी, खांसी या सिर दर्द सब चला जाएगा। आपको बहुत आराम कर देगा। बस 2 चम्मच में ही आपको आराम नज़र आएगा, इसलिए आप इसे बनाकर ज़रूर रखना। लेकिन इसमें परहेज करना है कि आप इसे पीने आधे घंटे तक ठंडा या कुछ भी पानी पीना नहीं है, या खाना भी नहीं है, और ठंडी चीज़ें भी नहीं खानी है। बस हो जाएगा, फिर आपका आराम, ब्लैंकेट ओढ़ के सो जाना बस पीने के बाद। कुछ देखो हमारा काढ़ा बन चुका है। अब मैं इस निकाल देती हूँ, आपको दिखाई देगा अच्छे से। ये ना ऐसा नहीं है कि सर्दियों के दिनों में लगती है, ये मेरे को बार बार होती थी एलर्जी की वजह से। तो इसलिए मेरी दादी का मानना था कि बार बार मेडिकल की दवा खाना अच्छी सही बात नहीं है, इसीलिए वो घर पे ही मेरे लिए ऐसा काढ़ा बना देती थी और इससे मुझे बहुत आराम मिलता था। आज ये मैंने मेरे भाई के लिए बनाया है। ये तो सब बोले कि बहुत अच्छी रहे, ये तो शेयर करना इसे, इसीलिए मैंने आज ये बनाया। आप 2 चम्मच से आपको आराम मिलेगा, आप ज़रूर ट्राई करना।